सो आज मैं खाऊंगी कुछ ऐसे आइटम जो किसी न किसी कंट्री में बैन है। तो सबसे पहले हम खाएंगे समोसे, जो कि सोमालिया में बैन है। एक प्लेट समोसा कर दो, बट अपने इंडिया में थोड़ी बैन है। हद होती है यार, समोसा कैसे कोई बैन कर सकता है। सो अगला प्रोडक्ट है माउंटेन ड्यू, जो कि कुछ टाइम के लिए जापान में बैन थी। सो हमारा नेक्स्ट आइटम है च्युइंगम, जो कि सिंगापुर में बैन है, बट हम तो खाएंगे। डू सब्सक्राइब फॉर पार्ट 2।